खांसी के घरेलू उपाय। शहद, 2 चम्मच शहद में 1 चम्मच नींबू या अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 से 3 बार पिएं। अदरक, पानी में 3 चम्मच बारीक कटा अदरक और 1 चम्मच सूखा पुदीना डालकर उबालें। ठंडा होने के बाद इसमें शहद मिलाएं। अब इस मिश्रण को रोज 1 चम्मच करके पिएं। काली मिर्च, 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर और 2 चम्मच शहद मिलाएं। रोज 1 से 2 बार इस चाय को पिएं। हल्दी, दूध में हल्दी पाउडर मिलाकर रोज दिन में या रात में इसका सेवन करें। गुड़ को पीसकर उसमें आधे प्याज के टुकड़े मिलाएं और रोज 2 से 3 बार खाएं।